सारे रिश्ते नाते मृत्यु के साथ ही मिट जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज की कहानी का शीर्षक यही है। एक बार देवर्षि नारद अपने शिष्य तंबूरू के साथ कहीं जा रहे थे। गर्मियों के दिन थे। एक प्याऊ से उन्होंने पानी पिया और पीपल के पेड़ की छाया में जा बैठे। इतने में एक कसाई वहां से 25-30 बकरों को लेकर गुजरा। उसमें से एक बकरा एक दुकान पर चढ़कर मौत खाने लपक पड़ा। उस दुकान पर नाम लिखा था शगाल चंद सेठ। दुकानदार का बकरे पर ध्यान जाते ही उसने बकरे के कान पकड़कर 2-4 घूंसे मार दिए। बकरा बै बै करने लगा और उसके मुंह में से सारे मौत फिर गिर पड़े। फिर कसाई को बकरा पकड़ाते हुए कहा, जब इस बकरे को तू हलाल करेगा तो इसकी मुंडी मेरे को दे देना, क्योंकि यह मेरे मोट खा गया है। देवर्षि नारद ने जरा सा ध्यान लाकर देखा और जोर से हंस पड़े। तुमरू पूछने लगा, गुरुजी आप क्यों हंसे? उस बकरे को जब घूंसे पड़ रहे थे तब तो आप दुखी हो गए थे, किंतु ध्यान करने के बाद आप हंस रहे हैं, इसमें क्या रहस्य है? नारद जी ने कहा, छोड़ो भी, ये तो सब कर्मों का फल है, छोड़ो। नहीं गुरुजी, कृपा करके बताइए, इस दुकान पर जो नाम लिखा है शगाल चंद सेठ, वो शगाल चंद सेठ स्वयं ये बकरा होकर आया है। यह दुकानदार शगाल सेठ का ही पुत्र है। सेठ मरकर बकरा हुआ है और इस दुकान से पुराना संबंध समझकर इस पर मौत खाने गया और उसके बेटे ने ही उसको मारकर भगा दिया। मैंने देखा कि 30 बकरों में से कोई दुकान पर नहीं गया, तो यह क्यों गया कमबख्त? इसलिए ध्यान करके देखा तो पता चला कि इसका पुराना संबंध था। जिस बेटे के लिए शगाल चंद सेठ ने इतना कमाया और वही बेटा मौत के 4 दाने भी नहीं खाने देता और गलती से खा लिए हैं, तो मुंडी मांग रहा है बाप की। इसलिए कर्म की गति और मनुष्य के मोह पर मुझे हंसी आ गई कि अपने अपने कर्मों का फल को प्रत्येक प्राणी को भोगना ही पड़ता है और इस जन्म के रिश्ते नाते मृत्यु के साथ ही सब मिट जाते हैं, कोई काम नहीं आता। तो बड़ी गूढ़ रहस्य वाली कहानी थी। यदि आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। लाइक करेंगे और शेयर भी करें इस कहानी को। और जाते जाते मैं आपसे फिर से कहना चाहूँगी कि दोस्तों, यदि ऐसी कहानी आपको पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट भी करें। कल मैं फिर हाजिर होती हूँ एक नई कहानी को लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।